123, 124, 125, 127, 128। सो यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो चुकी है, हमारा कूलेंट लीक हो रहा है। टंकी में कूलेंट है ना बॉस? टंकी में। गुड मॉर्निंग लेडीज एंड जेंटलमैन, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ मोटो व्लॉग। हमारी ड्यूक 200 की टॉप स्पीड चेक करने वाले हम आफ्टर थर्ड सर्विसिंग। व्हाट टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स यू विल फेस आफ्टर थर्ड सर्विसिंग ऑफ ड्यूक 200, ये हम आज देखने वाले हैं। तो चलो एक छोटी सी राइड पे चलते हैं। चले 1 2 3। Woohoo! 132, 133, 134। और ये यहाँ से थोड़ा सा ऊपर है तो थोड़ा कम स्पीड पकड़ी इसने। ये टायर देखो पूरे गर्म हो चुके हैं और हीट लेवल कितना गया है चेक करते हैं। ओ माय गॉड, फुल है हीट लेवल भाई। मजा आ गया, लेकिन कितना मजा है इसको भगा के यार। स्मूथ है, एकदम स्मूथ। सो इस स्ट्रेच में तो इसने बहुत लंबा परफॉर्म कर ली। बोले तो 141 चली गई है, जो अभी तक नहीं गई थी फ़िलहाल तो। और मैं सिंगल था, पूरा एरोडायनेमिक हो चुका था। उसके बाद में इसने 141 की टॉप स्पीड पकड़ी है। क्लच थोड़ा सा लूज़ लग रहा है मेरे को, इतना ज़्यादा गैप है यहाँ पे अभी। तो अभी हम फिर से एक बार चेक करने वाले हैं, अब इधर से उधर जाने वाले हैं। तो अब कितनी टॉप स्पीड आती है। सो फिर से मैं एक बार बता दूँ, यह है ड्यूक 200 BS6। आवाज़ चेंज हो गई गाड़ी की। दिस इज़ एन टेक 3। यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं अपने ड्यूक 200 की टॉप स्पीड आफ्टर थर्ड सर्विसिंग। ओके चलो, ये डाल दिए फर्स्ट गियर और चेक कर देते कोई पीछे है क्या। पीछे तो बहुत लंबा हाईवे है, इधर भी बहुत लंबा हाईवे है। सेकेंड 60, थर्ड 80, 4 104, फिफ्थ 23, 124, 125, 127, 128,
130, 131, 132, 132, 134, 135, ओके 135, 135, 136 और ये 137, 137, 137, 137 और ये 137 पे अटक गई है। 137 के आगे आगे बोली बढ़ा, आगे बोली बढ़ा। 137 के आगे कुछ होगा आगे। 138, 139, 140, 140, 140 उसके आगे जा सकती है क्या? 136, 137 और बहुत ज़्यादा विंड प्रेशर आ रहा है। वाह सो यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हुई है, कहीं लीकेज हो रही है। सो ये पता नहीं क्या है, ये शायद ओके तो कूलेंट लीक हो रहा है हमारा। ये कैसे पता चला मेरे को? ये खुला करके मेरे पैंट में ठंडा ठंडा लगना चालू हुआ, उसके बाद फिर मैंने थोड़ा ध्यान दिया तो कुछ लीक हो रहा था। और अभी तो हीट फुल हो चुकी है और अब हम चेक करते हैं अपना कूलेंट लीक हो रहा है क्या। सो यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो चुकी है, हमारा कूलेंट लीक हो रहा है शायद कहीं ना कहीं से। सो देखो ये जो है ये कूलेंट लीक हुआ है, ये कहाँ से हुआ है? ये यहाँ से हुआ है। एक मिनट, चेक आउट दिस, यहाँ से हुआ है। आई डोंट नो ये पाइप कैसे टूटा है, फटा है, सर लग नहीं रहा है क्योंकि, और कूलेंट यहीं से लीक हुआ है, ठीक है। सो ये शायद हीट होने के बाद में ऑटोमेटिक यहाँ से कूलेंट छोड़ता है या फिर क्या है यार। तो हम पहले एक काम करते हैं, KTM के सर्विस सेंटर पे फ़ोन करते हैं, वो क्या बोलते हैं। हेलो हेलो अभिषेक भैया। बोलिए। भैया मैं ड्यूक 200 का ओनर बोल रहा हूँ। मैं अभी कुछ दिन पहले सर्विसिंग करा के गया था सर ड्यूक 200 की मैं। तो मेरे को उसकी पावर में थोड़ा सा कम लग रहा था, तो मैं उसकी टॉप स्पीड चेक करने के लिए हाईवे पे आया हूँ। तो यहाँ पे जब मैं इसकी टॉप स्पीड चेक कर रहा था तो एकदम से क्या इसके कूलेंट लीक होना स्टार्ट हो गया है। तो ये मतलब होता ही है या फिर ये कोई प्रॉब्लम है? मतलब ये जो अपना टैंक है ना, टैंक के नीचे एक पाइप है छोटा सा, जो अपना ड्यूक 200 जहाँ पे लिखा हुआ रहता है वहाँ से निकला है। ओके ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं, जा सकता हूँ ना मैं भी? रेडिएटर चालू है। चलो ठीक है ना, थैंक यू। हाँ टंकी में कूलेंट है ना बॉस? टंकी में तो मैंने कूलेंट चेक नहीं करा, वो है कि नहीं है। तो नहीं है तो वहाँ से गिरा था ना पाइप से? हाँ पाइप से गिरा था। ठीक है, चला ये भी प्रॉब्लम ठीक है ना। सो देख ही लिया आपने क्या क्या हुआ अभी फ़िलहाल। तो ड्यूक 200 का इनिशियल पावर और टॉप स्पीड क्या है। इनिशियल पावर थोड़ा कम है अभी मेरी गाड़ी पे, क्योंकि थर्ड सर्विसिंग के बाद में मैंने क्लच वायर चेंज करा और क्लच वायर के वजह से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रही है गाड़ी पे। और पहली बार मैंने इसको 141 के टॉप स्पीड में भगाया और उसने कूलेंट लीक करा। सो ये होता है, इसमें कोई घबराने की बात नहीं बोले भैया ने मेरे को। सो अब बोले तो भाई चलता है। तो अभी मैं हूँ कड़मेश्वर हाईवे में। गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ मोटो ब्लॉग। अभी हम यहाँ से चलते हैं लाइक KTM के सर्विस सेंटर और वहाँ इस प्रॉब्लम को दिखाते हैं वो क्या बोलते हैं। ओके, हमने अपनी गाड़ी को चेक कर लिया है, अभी फ़िलहाल कूलेंट लीक नहीं हो रहा है। तो अभी चलते हैं अपन डायरेक्ट KTM के सर्विस सेंटर में। ये ट्रक का टायर चेकआउट करो, ये कभी भी फूट सकता है। ऐसे ट्रक अगर आपको कहीं पे भी दिखे जिसके टायर में एयर आ चुकी है, उससे दूर ही रहना हमेशा, क्योंकि वो कब फूट जाए किसी को भी भरोसा नहीं रहता। ना ट्रक वाले को पता रहता है ना अपने को पता रहता है। ओके ठीक है, समझ गया। एक बार और व्हीली पॉप करो ना। ये बात क्या बात है भाई। आपका नाम क्या है? भावेश। इस
सो ये है शोरूम के सामने वो जो है बजाज, KTM का, बजाज का, उसका, वरना का, सबका सर्विस सेंटर। यहाँ पर तो पहले से गाड़ी है। चलो चेक करते हैं। अभिषेक भी है क्या? नहीं ना, आ जाएगी 2 बजे तक। गाड़ी का कूलेंट लीक हो रहा है ना। 2 बजे तक लंच है मेरे पास। अरे यार, लंच ब्रेक चालू है। अगर हम लंच ब्रेक तक रुकते भी हैं तब भी हमारा आज काम नहीं होगा, क्योंकि जो यहाँ पे जो KTM के बंदे हैं जो सिर्फ KTMs की गाड़ी रिपेयर करते हैं वो अवेलेबल नहीं है। सो उन्होंने मंडे को बुलाया, मंडे को आके चेकआउट करते हैं क्या है। तो मंडे के ब्लॉग के लिए सब्सक्राइब करके रखें, और इंस्टा में देख रहे हो तो फॉलो करके रखें। आज का ब्लॉग हम यहीं पे एंड करते हैं। बाय बाय। कभी अलविदा ना कहना।